नमस्कार आप सभी लोगों को। आज मैं आप लोगों को दिखाती हूँ टॉप लोड की वॉशिंग मशीन एलजी का कैसे साफ करते हैं। पहले आप स्क्रू ड्राइवर की मदद से ये छोटे वाले जो ढक्कन है वो आप खोलिए। उसके बाद इसके अंदर आप लोगों को देखिए कि कितने सारे गंदगी निकलते हैं। ये आप हर 6 महीने में साफ करते रहना चाहिए। इसके बाद आप एक स्क्रू ड्राइवर की मदद से आप इस स्क्रू निकालिए। इसके अंदर एक छोटे से स्क्रू निकलेंगे, वो आप रख दीजिए। फिर उसके बाद आप लोगों को इसको खींचना पड़ेगा। इसके अंदर बहुत सारे मैले निकलेंगे, वो आप सर्फ से इसको धो दीजिए। और इसके अंदर जो पानी के वेस्टेज होंगे वो आप देखिए कैसे निकलते हैं। उसके बाद आप लोगों को इसको वॉश करके दोबारा फिट कर देना है, ठीक है। और आप लोगों का इसका बहुत ही बढ़िया रिजल्ट आएंगे, बहुत ही साफ सुथरा और स्मेल भी बहुत अच्छा आएंगे। आप लोगों की ये वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।